तो गाइस आज हमारे पास फिर से एक फ्लिपकार्ट से बॉक्स आ चुका है, जैसे कि आप देख सकते हैं। मैं इसे जल्दी से ओपन करता हूं, उस पर हम देखते हैं कि हमने आज इसमें कौन सा फ़ोन ऑर्डर किया है। तो गाइस जैसा कि देख सकते हैं हमने यहाँ पर बॉक्स की पैकेजिंग कट कर लिया है और ये हमारा फ़ोन ओपन हो रहा है। जैसे कि आप देख सकते हैं हमारा यहाँ पर आ गया है पोको X5 5G, जो कि 8 GB रैम 256 GB इंटरनल के साथ है, देख सकते हैं। और गाइस हमको यहाँ पर बॉक्स में फिर से बिल नहीं मिला है, पता नहीं फ्लिपकार्ट को क्या हो जाता है, हमें एक भी बिल नहीं भेजता है।